जब किसी सांप को चिड़िया का अंडा मिलता है तो बिगड़ डिकाल हुए उन्हें निकल जाता है, लेकिन इस चिड़िया के अंडे को वह चाह कर भी कुछ नहीं कर पाता है, क्योंकि पेंडुलिन टिट नाम की चिड़िया अपना घोंसला लटकते हुए टहनी के सहारे बनाती है ताकि कोई शिकारी चाहकर भी उसके घोंसले के पास न पहुंच पाए। लेकिन कोई सांप किसी भी तरह से उसके घोंसले तक पहुंच भी जाए तो भी उसके घोंसले में अंडे नहीं मिलते हैं, क्योंकि घोंसला अंदर से खाली होता है। लेकिन ये सिर्फ सांप के लिए, क्योंकि अंडे घोंसले में ही होते हैं, लेकिन ये सांप को नहीं दिखते। दरअसल घोंसले में जाने का 2 रास्ता होते हैं, जहां पर एक रास्ता उस कमरे में जाता है जो बिल्कुल खाली होता है, और ये कमरा सिर्फ सांप को बेवकूफ बनाने के लिए बनाया जाता है। वहीं दूसरी कमरा में चिड़िया के बच्चे और अंडे सुरक्षित होते हैं और ये सांप समझ नहीं पाता है।